स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब सेफ होंगे. ओके, सो टुडे आई हैव ब्रॉट अ न्यू लेसन ऑफ 9 सीबीएसई साइंस विच इज मोशन. सो टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू अबाउट मोशन. वी विल सी टाइप्स ऑफ मोशन. ओके, एंड मेनी मोर थिंग्स आर देयर टू अंडरस्टैंड. ओके, सो आई एम स्टार्टिंग विद द मोशन. सो सी, वॉट इज मोशन अकॉर्डिंग टू यू? So simply, when the object is changing its position with respect to surrounding, okay? जब कोई object अपना place change करता है with respect to surrounding, then we can say that it is in motion. For example, अगर आपने mobile phone table पे रखा है, okay? Mobile, you have kept your mobile phone on the table and you went out, okay? After some time when you will return, you will find that your mobile is on the place only, okay? It means you can say that it has not displaced. Wo apne jagah se hila nahi hai, okay? But suppose your brother is sitting on the chair and you moved out and will return back, you will find that he is not in his place, he is sitting somewhere other. So you can say that he has displaced from his position. So he has changed his place with respect to home. Home is your surrounding. Then you can say that brother was in motion. समझ में आया आपको? जब कोई भी object with respect to अपने surrounding से कोई भी place change करता है, then only you can say that it is in motion. Okay? आप उसको compare कैसे करते हो, पता कैसे करते हो? With respect to your surrounding. Okay? So today, डेफिनेशन ऑफ मोशन क्या होता है? वेन एन ऑब्जेक्ट चेंजेस इट्स प्लेस विथ रिस्पेक्ट टू इट्स सराउंडिंग. ठीक, then we can say that it is in motion. Correct? समझा आप लोग को? Okay, ठीक. So देखा जाए, when the object has changed its place with respect to the surrounding, so वो क्या करेगा? It will cover some length, कुछ दूरी तय करेगा. So that is called distance. Okay? Actual path length is known as the distance. So now new term it comes, that is called distance. Distance ka matlab kya hota hai? It is the actual path length. Theek? Aur jo bhi rasta tay karega, actual path length, wahi usko hum distance kehte hain. Theek hai? And we know that when the object it is moving in a straight line. So motion in a straight line, it is the simplest type of motion. Sabse simple, because other kinds of motion are also present. Okay, random motion hota hai, zigzag motion hota hai, circular motion is there. So many types of motions are there. Okay, so we have seen distance, it is the actual path length. Okay, now one more term comes, that is displacement. ठीक है, डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है? अपने प्लेस से डिस्प्लेस हो जाना, हट जाना, दैट इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट. बट इसका डेफिनेशन इज व्हाट? इट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट, बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट. ठीक, नाउ मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं विद द हेल्प ऑफ स्ट्रेट लाइन. ठीक, आई एम गिविंग यू वन एग्जाम्पल, हाउ कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, अभी सपोज ए, वी हैव सम पोजिशंस ए बी सी डी ई. ठीक, वी हैव सम पोजिशंस. ठीक, द डिस्टेंस फ्रॉम ए टू बी इज 100 मीटर. Distance from B to C is again 100 meter. Again, I'm taking distance
each distance I am taking 100 meter, okay? Or the last one I am taking 200 meter. ठीक है. Now suppose you are at a position A, आप position A पे हो and you traveled from A to B. Traveled from A to B. How much distance you have covered? You will say, sir, I have moved from A to B, so I have covered 100 meter. Okay. So distance is 100 meter. Now you say, tell me what will be the displacement? ठीक है. Displacement का definition देख लो. It is the shortest distance between initial and final point. Initial और final. बीच के रास्ते से उसे कोई मतलब नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता. So initial position was A. Now final position it has reached is B. So इनके बीच में distance कितने का है? 100 meter का. So डिस्टेंस भी 100 मीटर हो गया, डिस्प्लेसमेंट भी 100 मीटर हो गया. ओके. नाउ सपोज फर्स्ट केस आप जाने दो, ठीक है. नाउ विल कम टू द सेकेंड केस. सपोज यू मूव फ्रॉम ए टू सी. यू मूव फ्रॉम ए टू सी. नाउ यू टेल मी हाउ मच डिस्टेंस यू हैव कवर्ड. तो देखो, ए टू सी जाने में मतलब दिस डिस्टेंस 100 प्लस 100, 200 मीटर. यू हैव कवर्ड 200 मीटर डिस्टेंस. Okay, now you tell me what will be the displacement. Again, displacement क्या होगा? Initial position A है, final position C है. Distance कितना है? 200 meter. So distance भी, displacement भी इस समय 200 meter होगा. Okay, distance भी 200 and displacement भी 200. ठीक है. Now I'll come to the third case. Third case में क्या करना है? Suppose you moved from A to E. You move from A to E. आप A से E तक गए. Okay. Now you tell me what will be the distance when you move from A to E. Distance क्या होगा? Total distance. So आप notice करोगे 100 plus 100 plus 100 plus 200, 500 meter. So total distance covered is 500 meter. Now I will ask you what will be the displacement. तो आप बोलोगे, sir, my initial position was A and final position is E. So A से E जाने में जो total 100, 100, 100, 200, 500 only. So, इस समय पे, इस टाइम पे भी the displacement is 500. Distance 500 था and displacement भी 500. Now, some more cases we will take. ठीक है, यहां तक आपने देखा कि till we are moving in a straight line, जब तक आप straight line में move कर रहे हो, उस तब तक distance and displacement दोनों की values क्या है? Same है. ओके. नाउ आई विल कम टू द नेक्स्ट केस. नेक्स्ट केस में क्या है? सपोज देखो, मैं क्या बोल रहा हूं, यू मूव फ्रॉम ए टू ई. यू मूव फ्रॉम ए टू ई एंड यू रिटर्न बैक टू डी. समझो मैंने क्या बोला. ठीक है, यू मूव फ्रॉम ए टू ई. आप ए से ई गए एंड यू रिटर्न बैक टू डी. ई से डी पर आ गए. नाउ यू टेल मी द डिस्टेंस. व्हाट विल बी द डिस्टेंस? ओके. तो डिस्टेंस क्या होता है? इट इज द एक्चुअल पाथ लेंथ. आपने एक्चुअली कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, कितना पाथ लेंथ कवर किया है. तो आपने कितना कवर किया है? 100 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 200 प्लस 200, 700. सो टोटल डिस्टेंस नाउ इज 700 मीटर, क्योंकि आप 500 मीटर गए हो और 200 मीटर रिटर्न आए हो. एक्चुअल पाथ लेंथ यू हैव कवर्ड इज 700 मीटर. बट इन केस ऑफ डिस्प्लेसमेंट, व्हेन आई विल आस्क यू व्हाट विल बी द डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तब आपको सोचना है कि आपने स्टार्ट कहां से किया था? ए से. आप ए से ई गए बट फाइनली यू हैव अराइव्ड एट डी. तो डी इज योर फाइनल पोजीशन. ओके. तो डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट? इट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट. तो योर इनिशियल पोजीशन वॉज दिस एंड योर फाइनल पॉइंट इज दिस. सो ए और डी के बीच का जो डिस्टेंस होगा 100, 100, 100, 300 मीटर, 300 मीटर. सो अब आपको डिफरेंस समझ में आया कि डिस्टेंस क्या मिला आपको? 700 मीटर. बट डिस्प्लेसमेंट आपको क्या मिला? 300 मीटर. डिस्प्लेसमेंट कम हो गया. कम इसलिए हो गया बिकॉज नाउ द ऑब्जेक्ट इज रिटर्निंग ऑन इट्स पाथ. ओके. द ऑब्जेक्ट इज नॉट मूविंग इन अ कंटिन्यूअस मैनर, इट इज रिवर्सिंग इट्स पाथ. वो अपने रास्ते पर रिवर्स हो रहा है, लौट रहा है. ठीक है. नेक्स्ट केस. अगेन सी द नेक्स्ट केस. Suppose you have moved from A to E and you return back to A. ठीक. आप A से E पर आ गए. ठीक.
एंड अगेन ई से यू हैव रिटर्न बैक टू ए. सो वॉट विल बी द डिस्टेंस? तो डिस्टेंस क्या होता है? अगेन एंड अगेन आई विल से यू दिस इज द एक्चुअल पाथ लेंथ. एक्चुअल पाथ लेंथ, ठीक है. सो आप यहां से यहां तक गए, मतलब 100, 100, 100, 200, 500 मीटर गए और रिटर्न भी तो आ गया. मीन्स अगेन यू हैव रिटर्न बाय 500 मीटर. इट मीन्स टोटल डिस्टेंस यू हैव कवर्ड 1000 मीटर. ओके, बट वॉट अबाउट डिस्प्लेसमेंट? वॉट अबाउट डिस्प्लेसमेंट? आप ए से ई गए, ई से वापस ए पे आ गए. तो आप शुरुआत आपने कहां से की थी? ए से. ए वॉज द इनिशियल पॉइंट, रिटर्न बैक टू द अगेन इनिशियल पॉइंट. मतलब आपका ए इनिशियल भी है और ए फाइनल भी है. जब आप उसी पोजिशन पे वापस आ जाते हो तो आपने कोई भी डिस्टेंस नहीं ट्रेवल किया है. सो इस समय डिस्प्लेसमेंट इज जीरो. इस समय डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, ठीक है, क्योंकि यू हैव रिटर्न बैक टू योर ओरिजिनल पोजिशन. सो यू हैव नो डिस्प्लेसमेंट. यू हैव नो डिस्प्लेसमेंट, आपका कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है. अभी मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ. सपोज आप यहाँ पर हो, ठीक है, आप यहाँ पर हो, आप ए से ई तक गए, ई से यू हैव अगेन रिटर्न बैक टू ए. सो आपके जो बाइक होगा, जो भी होगा, वहाँ पे ओडोमीटर होता है, ठीक है, जो आपका डिस्टेंस ट्रैवल्ड बताता है, ठीक है. उसमें आप नोटिस करोगे. सो सपोज वो जीरो पे आपने सेट किया. सो व्हेन यू विल स्टार्ट फ्रॉम ए, ओडोमीटर पे रीडिंग इज जीरो. यू हैव रीच्ड हियर, ओडोमीटर पे रीडिंग विल बी 500 मीटर. एंड व्हेन यू विल रिटर्न बैक टू ए, तो ओडोमीटर पे रीडिंग विल बी 1000 मीटर, ठीक है. ओडोमीटर बता रहा है कि यू हैव ट्रैवल्ड 1000 मीटर. ओके, ये हो गया डिस्टेंस, एक्चुअल डिस्टेंस कवर्ड बाय यू. बट डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं. यू हैव स्टार्टेड फ्रॉम ए एंड अगेन रिटर्न बैक टू ए. अब इसका मतलब ये होता है कि सपोज आप यहाँ पर बैठे हो, ठीक है, मैंने आपको देखा यहाँ पर, मैं कहीं बाहर चला गया, ठीक है, ए पोजिशन पे यू आर देयर और मैं बाहर चला गया, ठीक है. यू मूव फ्रॉम ए टू ई एंड रिटर्न बैक टू ए. जब मैं वापस आकर देखूंगा, आप तो ए पे ही हो ना. सो फॉर मी यू हैव नॉट डिस्प्लेस्ड, क्योंकि आप ए पे थे और ए पे ही रह गए. योर इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन इज ए, वो डिस्प्लेस नहीं हुआ है. तो मैं बोलूँगा योर डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, यू हैव नॉट ट्रेवल्ड एनी वेयर, ठीक है. सो मैं क्या बोलूँगा, आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो है. तो इसीलिए वेन द ऑब्जेक्ट रिटर्न बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन, डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाता है? जीरो. क्योंकि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है बिटवीन इनिशियल एंड द फाइनल पोजिशन. ओके, नोट कर लीजिए इसको. Now the next topic is uniform and non-uniform motion. What is uniform motion? When the object covers equal distance with equal interval of time, then we can say that object it is in motion. Uniform motion. ठीक है. For example, देखो, मैं एक chart बना देता हूँ, ठीक. For A and for B. A एंड बी, करेक्ट. यहां पे आई एम मेंशनिंग टाइम, ठीक. यहां पर मैंने मेंशन किया टाइम, ठीक है. सो टाइम आई एम टेकिंग इन सेकेंड्स, 5 सेकेंड्स, 10 सेकेंड्स, ठीक है. दिस इज इन सेकेंड्स टाइम, इट इज इन seconds, 5, 10 and 50, and distance it is in meters, distance it is in meters, 2 meter, 4 meter, 6 meter, 2 meter, 3 meter, 5 meter, 6 meter. Okay, now you can see that, now you will see that we have two object A and B. You can see that both has started from the initial point, so initial velocity will be zero. So मैं वहाँ से start नहीं कर रहा हूँ, I'm giving you from here. Okay, suppose object A, it has covered 2 meter in 5 seconds. Object B also covered 2 meter in 5 seconds. ठीक है. फिर after 10 seconds, मतलब 5 और add हो गया, 5 और add हो गया. After 10 seconds, ठीक, मतलब total 10 seconds. देखा जाए तो आफ्टर 5 सेकेंड्स, 5 सेकेंड्स ऑलरेडी है. आफ्टर 5 सेकेंड्स देर इज इंक्रीमेंट ऑफ 2 से बढ़ के 2, 4 होगा. ठीक है, यहाँ पे 2+1, 3. तो देखो 5 सेकेंड में
टू मीटर कवर किया, 5 सेकंड में 2 मीटर कवर किया, नेक्स्ट 5 में ये 2 मीटर और बढ़ गया, ये 1 मीटर बढ़ गया, नेक्स्ट 5 में अगेन ये 2 मीटर बढ़ गया, ये 3 मीटर बढ़ गया। सो देखा जाए तो ए हैज कवर्ड इक्वल डिस्टेंस। ए क्या कर रहा है, इन एवरी 5 सेकंड्स ही इज कवरिंग 2 मीटर। अगले 5 सेकंड में 2 मीटर गया, अगले 5 सेकंड में 2 मीटर गया, बट बी इज नॉट कवरिंग इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। टाइम तो उसको भी वही मिला है 5 सेकंड, 10 सेकंड, 15 सेकंड। अगले 5 सेकंड्स में इट हैज कवर्ड ओनली 1 मीटर, अगले 5 सेकंड में इट हैज कवर्ड 3 मीटर्स। इसका मतलब है कि बी इज नॉट कवरिंग इक्वल डिस्टेंस, बी इज कवरिंग अनइक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। तो वही मुझे बताना है, यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है कि इक्वल डिस्टेंस कवर्ड इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। Equal distance covered in equal interval of time is known as a uniform motion, and unequal distance covered in equal interval of time is called non-uniform motion. Now the next topic is rate of motion. What is rate of motion? ठीक है, so rate of motion is basically speed. Okay, when the object, rate means time, when the object changes its पोजिशन। ठीक है, वेन इट इज इन मोशन, ओके, मोशन मीन्स वेन इट इज कवरिंग सम डिस्टेंस विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, देन वी कैन से दैट दिस इज इट्स स्पीड, दिस इज इट्स स्पीड। सो वी विल से दैट कि स्पीड, स्पीड इक्वल जो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ऐसा यूनिट ऑफ डिस्टेंस इज मीटर एंड दैट इज ऑफ टाइम इज सेकेंड। ठीक है, एंड स्पीड को वी रिप्रेजेंट बाय वी, सो दैट विल, स्पीड इज वॉट, मीटर पर सेकेंड। ठीक है, नाउ विल कम टू द एवरेज स्पीड, फिर एक टर्म आएगा एवरेज स्पीड। ठीक है, बिकॉज द ऑब्जेक्ट विल नॉट मूव विद द सेम, ठीक है, सॉरी, बिकॉज द ऑब्जेक्ट विल नॉट कवर इक्वल डिस्टेंस ऑल द टाइम, सो इट विल कवर different distance and different interval of time. Okay, the object will cover when the object will move, so due to traffic, due to other activities, I don't know, but he will not be able to cover the equal distance in equal interval of time, so he will cover different distance in different interval of time. जैसे आपको ही कहीं जाना होता है, सो पता चलता है कि एक घंटे आप ने 30 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल किया, अगले एक घंटे में आप 50 किलोमीटर का डिस्टेंस को ट्रैवल किया, तो देखा जाए तो यू हैव कवर्ड 80 किलोमीटर, 30 प्लस 50, 80 किलोमीटर इन 2 आवर्स। ठीक है, सो इस तरह से एवरेज स्पीड की बात करेंगे, सो इट इज टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन हो गया। ठीक, नाउ नेक्स्ट इज वेलोसिटी, व्हाट इज वेलोसिटी। ठीक है, वेलोसिटी देखते हैं, इट इज द स्पीड, देखो वेलोसिटी क्या होता है, इट इज द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इन डेफिनेट डायरेक्शन। ठीक, जो स्पीड होता है, सपोज एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग विद सम स्पीड, ऑब्जेक्ट एक स्पीड के साथ मूव कर रहा है एंड इट इज हैविंग सम डेफिनेट डायरेक्शन, उसके पास एक पर्टिकुलर डायरेक्शन है, नॉर्थ में जाना है, साउथ में जाना है, सो इट विल पजेस वेलोसिटी। तो वेलोसिटी क्या होता है, इट इज द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट, वेलोसिटी स्पीड दोनों सेम ही होता है, बस ये होता है कि स्पीड के साथ अगर डायरेक्शन आ जाता है सो इट विल बिकम्स अ वेलोसिटी, सो इट इज द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इन अ डेफिनेट डायरेक्शन। ओके, नाउ यू कैन सी दैट कि वेलोसिटी कैन बी यूनिफॉर्म, वेलोसिटी यूनिफॉर्म भी हो सकता है एंड वेरिएबल भी हो सकता है, इट कैन बी यूनिफॉर्म और वेरिएबल। ठीक, एंड क्या, वेलोसिटी कैन बी यूनिफॉर्म और इट कैन बी वेरिएबल। ठीक है, सो वेलोसिटी भी चेंज होता है, कैसे चेंज होता है, किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है वेलोसिटी, सो वेलोसिटी इट मेनली डिपेंड्स अपॉन फर्स्ट वन स्पीड एंड सेकेंड वन डायरेक्शन। ठीक, सो वेलोसिटी इट मेनली डिपेंड्स अपॉन स्पीड एंड डायरेक्शन, सो वी कैन चेंज द स्पीड,
वेलोसिटी कैन बी चेंज्ड, सॉरी वेलोसिटी कैन बी चेंज्ड बाय चेंजिंग फर्स्ट स्पीड, सेकेंड डायरेक्शन, थर्ड बोथ. ठीक, अब इसका मतलब क्या है? देखो, मैंने आपको बताया कि वेलोसिटी क्या होता है. इट इज द स्पीड इन अ स्पेसिफिक डायरेक्शन. किसी ऑब्जेक्ट के पास स्पीड है और डायरेक्शन नहीं है तो सिर्फ स्पीड होगा. बट व्हेन द ऑब्जेक्ट इज हैविंग स्पीड इन अ डेफिनेट डायरेक्शन, सो इट विल पजेस वेलोसिटी. अब आपने नोटिस किया वेलोसिटी, इट मेनली डिपेंड्स ऑन टू फैक्टर्स. व्हाट आर दे? स्पीड एंड डायरेक्शन. ठीक है, अगर आप स्पीड को वेरी करा रहे हो, ठीक है, स्पीड कम ज़्यादा करा रहे हो, इसका मतलब आपका वेलोसिटी चेंज हो रहा है. दूसरी चीज, सडनली यू हैव चेंज योर डायरेक्शन. बार बार आप अपना डायरेक्शन भी बदल रहे हो, देन ऑल्सो यू आर चेंजिंग द वेलोसिटी. ठीक है, दो फैक्टर्स हो गए, और यू आर चेंजिंग योर स्पीड एज वेल एज डायरेक्शन. आप अपनी स्पीड को भी कम ज़्यादा कर रहे हो और कंटिन्यूसली यू आर चेंजिंग योर डायरेक्शन, तो दोनों फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं फॉर चेंजिंग इन वेलोसिटी. ठीक है, वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट चेंजिंग एट अ, वेलोसिटी चेंज हो रहा है एट अ यूनिफॉर्म रेट. ठीक है, सो क्या हो जाएगा? देयरफॉर एवरेज वेलोसिटी इक्वल टू यू प्लस वी अपॉन टू. वी एवरेज इक्वल टू यू प्लस वी अपॉन टू. नाउ रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी देखते हैं. रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, ठीक है, यू नो व्हाट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी? रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी को वी से इट एक्सीलरेशन. ठीक है, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एक्सीलरेशन. ए इक्वल टू वी माइनस यू अपॉन टी. ठीक है, अब व्हेनेवर देयर इज अ चेंज इन वेलोसिटी विद रेस्पेक्ट टू टाइम, एक्सीलरेशन विल ऑकर. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ. सपोज आप बाइक चला रहे हो 10 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चला रहे हो, ठीक है, और आपको कुछ याद आया कि मुझे वहाँ जल्दी पहुँचना है, सो व्हाट विल यू डू? यू विल एक्सेलरेट, एक्सेलरेटर को बढ़ाओगे. तो नाउ योर स्पीड इज 10 मीटर पर सेकेंड, आफ्टर सम टाइम इट विल बी 50 मीटर पर सेकेंड. ठीक है, तो यू हैव चेंज्ड. तो वो 10 मीटर पर सेकेंड से 50 मीटर पर सेकेंड स्पीड में आने के लिए आपको कुछ समय लगेगा, टाइम लगेगा. ठीक है, सपोज हो सकता है 8 सेकेंड लगे, 5 सेकेंड लगा. ओके, सो इनिशियल वेलोसिटी आपकी कितनी थी? 10 मीटर पर सेकेंड. फाइनल वेलोसिटी आपकी हो गई है 50 मीटर पर सेकेंड, और टाइम को कितना टाइम कितना लग गया है? 5 सेकेंड्स में ही आपने एक्सेलरेटर को बढ़ाया और आपकी स्पीड हो गई 50 मीटर सेट 5 सेकेंड्स. ओके, सो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? 50 माइनस 10 अपॉन 5. 50 माइनस 10 इज 40 अपॉन 5 इज 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. यस, क्योंकि एक्सेलरेशन का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. मीटर पर सेकेंड स्क्वायर क्यों ऐसा होता है वो भी आप देख लो. क्योंकि देखो, वेलोसिटी में वेलोसिटी माइनस करेंगे तो वेलोसिटी ही मिलने वाला है आपको. तो वेलोसिटी मिला है, ठीक, वेलोसिटी ही मिलेगा आपको. ठीक, और नीचे क्या है? टाइम. वेलोसिटी क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम. तो ऑलरेडी वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड, और टाइम का ऐसा यूनिट होता है सेकेंड. सेकेंड सेकेंड मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. नोट कर लो इसको. नाउ वील सी दैट इफ एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन एंड इट्स वेलोसिटी increases or decreases by equal amount in equal interval of time. Okay, in equal interval of time, then the motion is uniform. मोशन इज कॉल्ड यूनिफॉर्म. ओके, तो मोशन यूनिफॉर्म हो गया, या फिर एक्सेलरेशन इज यूनिफॉर्म. ठीक है, मतलब एक यूनिफॉर्म रेट से एक्सेलरेट हो रहा है. ठीक है, एक यूनिफॉर्म रेट से वो एक्सेलरेट हो रहा है, बढ़ रहा है.
ठीक है, समझ में आ रहा है? इफ एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, एंड इट्स वेलोसिटी इंक्रीजेस, इफ इट्स वेलोसिटी इंक्रीजेस और डिक्रीजेस बाय इक्वल अमाउंट इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, ओके, देन मोशन इज यूनिफॉर्म और एक्सेलरेशन इज यूनिफॉर्म. वन एग्जाम्पल ऑफ दिस इज, एग्जाम्पल क्या है? अ फ्रीली फॉलिंग बॉडी, ठीक है, अ फ्रीली फॉलिंग बॉडी इज एन एग्जाम्पल ऑफ, ठीक है, इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ओके. सो वैसे ही अगर आपको बताना हो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? इफ देयर इज चेंज इन अनइक्वल, ठीक, अमाउंट ऑफ वेलोसिटी, अमाउंट ऑफ वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, ठीक, इफ देयर इज चेंज इन अनइक्वल अमाउंट ऑफ वेलोसिटी, यहां पे जो वेलोसिटी चेंज हो रहा है वो अनइक्वल अमाउंट में चेंज हो रहा है विथ इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, देन एक्सेलरेशन इज नॉन यूनिफॉर्म, ठीक है. इसका एक एग्जाम्पल दे देता हूं. अ कार इज मूविंग इन अ ट्रैफिक, अ कार इज मूविंग इन अ ट्रैफिक, क्योंकि देखो जब कार एक ट्रैफिक में मूव करेगा तो इसका वेलोसिटी, ठीक है, अनइक्वल अमाउंट में चेंज होगा विथ इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, ठीक है. सो नोट दिस. ओके, नाउ सी द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन. ओके, सो ग्राफिकली वी विल सी द मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट. ओके, सो डिस्टेंस टाइम ग्राफ. ओके, सो ऑन वाई एक्सिस आई हैव प्लॉटेड द डिस्टेंस विच इज इन किलोमीटर्स एंड ऑन एक्स एक्सिस टाइम इज गिवन, ओके, विच इज इन आवर्स. सो वी कैन सी, वी कैन ऑब्जर्व द स्ट्रेट लाइन. स्ट्रेट लाइन ऑलवेज इंडिकेट्स द मोशन इज यूनिफॉर्म. ऑलवेज रिमेंबर वेन एवर यू विल सी दैट दिस स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन, सच अ काइंड ऑफ मोशन. ओके, ओरिजिन से भी पास हो रहा है, स्ट्रेट लाइन है, सो सच अ मोशन इज कॉल्ड यूनिफॉर्म मोशन. ओके, नाउ वॉट विल आई डू, आई विल टेक एनी पॉइंट ऑन दिस लाइन. सपोज मैंने एक पॉइंट ले लिया एंड फ्रॉम दिस पॉइंट आई हैव ड्रॉ अ परपेंडिकुलर ऑन एक्स एक्सिस एज वेल एज ऑन वाई एक्सिस. फर्दर आई हैव टेकन एनी पॉइंट हियर एंड फ्रॉम हियर आई हैव ड्रॉन ऑन y axis, I have drawn on x axis, ठीक है, randomly I have selected. So what is the, now you will see that this is after, देखो जब आप 4 hours पे रहोगे तो आपका distance क्या हो जाएगा, 20 kilometers, और जब आप 8 hours पे आ जाओगे तो उस समय आपका distance क्या हो जाएगा, 40. So this is time 1, this is time 2, this is distance 1, this distance 2. तो unit velocity, तो velocity का formula होता है v minus u अपॉन टी टू माइनस टी वन, ठीक है, सॉरी एस टू माइनस एस वन, सॉरी, हाँ, बिकॉज वेलोसिटी क्या होता है, चेंज डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस अपॉन टाइम. एस टू माइनस एस वन एक डिस्टेंस है, क्यों डिस्टेंस है, बिकॉज आफ्टर 4 आवर्स, आफ्टर 4 आवर्स यू आर एट अ 20 किलोमीटर्स एंड आफ्टर 8 आवर्स यू विल बी एट अ 40 किलोमीटर्स. सो एस टू क्या है, 40, S1 क्या है, 20, T2 माइनस T1, 8 माइनस 4, सो स्पीड इज 20 अपॉन 2, 40 माइनस 20 इज 20, 8 माइनस 4 इज 4, करेक्ट, 5 किलोमीटर पर आवर, 5 किलोमीटर पर आवर, स्पीड इज 5 किलोमीटर पर आवर. तो ये कैसा हो गया आपके लिए, एक यूनिफॉर्म मोशन हो गया, ठीक है. ये तो आपने देख लिया S2 माइनस S1 अपॉन AK. ऐसे भी आप चेक कर सकते हो, देखो स्पीड क्या है, डिस्टेंस क्या है, स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम. डिस्टेंस कितना है, 20, व्हेन द डिस्टेंस इज 20 टाइम टेकन इज 4, तो भी तो आपको मिल रहा है 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है. यहाँ पे भी देख लो, डिस्टेंस व्हेन द डिस्टेंस इज 40
टाइम टेकन इज 8, अगेन यू आर गेटिंग 5, ओके। इसका मतलब है आपको वो कॉन्स्टेंट मिल रहा है थ्रू आउट। यहाँ पे भी आपको जो आफ्टर 4 आवर्स इट विल कवर 20 किलोमीटर का डिस्टेंस, स्पीड उसका क्या होगा 5 किलोमीटर पर आवर। आफ्टर 8 आवर्स इट विल कवर 40 किलोमीटर्स, अगेन द स्पीड क्या होगा 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। सो ये उसका फॉर्मूला था, V इज कॉल्ड S2 - S1 / T2 - T1, ओके। S2 - S1 / T2 - T1, वी गॉट दिस 5 किलोमीटर पर आवर, ओके। नाउ इसको जैसे ही आप देखोगे डिस्टेंस टाइम, ओके, हमेशा एक चीज़ याद रखना, डिस्टेंस अपॉन टाइम क्या होता है, स्पीड या वेलोसिटी होता है। डिस्टेंस अपॉन टाइम स्पीड, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम वेलोसिटी हो गया। सो डिस्टेंस अपॉन टाइम इज स्पीड। सो यहाँ पे आपको जो मिलता है डिस्टेंस और टाइम का ग्राफ आपको कभी भी क्या देगा, स्पीड देगा, और वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ आपको एक्सीलरेशन देगा, याद रखना आप, ठीक है। सो डिस्टेंस अपॉन टाइम ये हो गया, दिस इज अ लाइन विच इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन। सो ये मोशन कैसा हो जाएगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन, नॉन यूनिफॉर्म मोशन। क्यों ऐसा हो गया, बिकॉज एट एवरी पॉइंट कहीं पे भी आप लोगे, सी अभी आप नोटिस करना, ये 2 आवर्स 4 आवर्स, ये 2 आवर्स के लिए इतना डिस्टेंस है, आफ्टर 4 आवर्स ये डिस्टेंस इतना हो गया, आफ्टर 6 आवर्स ये डिस्टेंस हो गया। तो यू विल ऑब्जर्व दैट कि देयर विल बी अनइक्वल अमाउंट ऑफ डिस्टेंस, देयर इज अ चेंज इन अनइक्वल अमाउंट ऑफ डिस्टेंस, ओके। सो यू विल ऑब्जर्व दैट देयर इज अ अनइक्वल अमाउंट ऑफ चेंज इन डिस्टेंस विद रिस्पेक्ट टू इक्वल अमाउंट ऑफ चेंज इन टाइम, मतलब जो डिस्टेंस में चेंजेस होगा कुछ ज़्यादा ज़्यादा होगा, और टाइम का तो आप कॉन्स्टेंट रखते हो, डिस्टेंस सॉरी टाइम इंटरवल आप कॉन्स्टेंट रखते हो, बट उस टाइम इंटरवल में यू विल ऑब्जर्व दैट जो डिस्टेंस में चेंजेस है वो क्या होगा, वेरिएबल होगा। सो दिस इज नॉन यूनिफॉर्म मोशन। कभी भी आपको एक स्ट्रेट लाइन अगर नहीं दिखाई देती है तो यू विल राइट नॉन यूनिफॉर्म मोशन। नेक्स्ट इज वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ओके। सो ऑन वाई एक्सिस वी हैव टेकन वेलोसिटी विच इज इन किलोमीटर पर आवर, एक्स एक्सिस पे टाइम जो है आवर्स में है। तो आप नोटिस करो, वी हैव अ स्ट्रेट लाइन विच इज पैरेलल टू द एक्स एक्सिस। अगर वो पैरेलल है एक्स एक्सिस के, मतलब वो टाइम ग्राफ के पैरेलल है। अगर कोई लाइन टाइम ग्राफ के पैरेलल है, मतलब टाइम वेरी हो रहा है बट वेलोसिटी इज नॉट वेरिंग, क्योंकि देखो वो लाइन किसके पैरेलल है, टाइम के पैरेलल है, तो टाइम के साथ साथ वो बढ़ेगा बट वेलोसिटी 30 पे ही रुक जा रहा है। अगर आप यहाँ पर हो, नोटिस करो, सो वेलोसिटी 30 है, टाइम बढ़ रहा है, यहाँ पे पहुँच गए आफ्टर 2 आवर्स वेलोसिटी 30, आप यहाँ पे पहुँच गए आफ्टर 3 आवर्स वेलोसिटी 30, आफ्टर 4 आवर्स वेलोसिटी 30, तो वेलोसिटी कैसा है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो गया। इसका मतलब है कार इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म वेलोसिटी। जैसे आप बाइक चला रहे हो, आप एक्सेलरेट मत करो, ठीक है, आफ्टर 1 आवर आपका स्पीडोमीटर पे दिख रहा है 50 किलोमीटर पर आवर, आफ्टर 2 आवर्स अगेन 50 किलोमीटर पर आवर, आफ्टर 3 आवर्स आपने ऑब्जर्व किया 50, मतलब यू आर मूविंग विद अ यूनिफॉर्म वेलोसिटी, ठीक है। नाउ सो फ्रॉम, सो देखो क्या किया, फ्रॉम हियर आई हैव ड्रॉन अ परपेंडिकुलर, फ्रॉम बी टू आई हैव ड्रॉन परपेंडिकुलर, ठीक है। नाउ वी विल सी दैट दिस इज द एरिया इनक्लोज्ड, ये जो एरिया है इनक्लोज्ड, ठीक है, विद इन दिस वेलोसिटी एंड टाइम लाइन, ठीक है, enclosed under the graph भी बोल सकते हो, this area enclosed within graph, okay। Now you will observe that कि ये जो motion है एक तरह का uniform motion हो गया, ठीक है, uniform motion आपने, क्योंकि देखो uniform velocity है, अगर velocity uniform है तो velocity मतलब क्या होता है, displacement upon time या distance upon time in a particular direction। सो आप मतलब ऑब्जेक्ट जो है वो इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, जब ऑब्जेक्ट इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, सच अ काइंड ऑफ मोशन इज यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या हो रहा है, आप नोटिस करो कि वो डिस्टेंस कितना कवर करेगा। सो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी इंटू टाइम, ठीक। सो वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी एडी है, आर यू गेटिंग, क्योंकि वेलोसिटी कॉन्स्टेंट है ना, ये वेलोसिटी कॉन्स्टेंट है, वेलोसिटी क्या है एडी, ठीक, और टाइम कितना लगा ये, तो यहाँ पे टाइम को T1 ले लो, यहाँ पे टाइम को T2 ले लो, सो आई विल राइट T2 - T1, तो AD इज वॉट, AD 30 है, T2 पे क्या है 5, माइनस T1 पे क्या है 2, तो 30 × 3 90 किलोमीटर्स,
ठीक है, ये आपको डिस्टेंस मिल जाएगा, ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, 90 किलोमीटर्स। नाउ कम टू द नेक्स्ट, ओके अगेन वेलोसिटी एंड टाइम का ग्राफ है सेम इसके जैसे ही है। यहाँ पे क्या था, वेलोसिटी लाइन जो है इट इज़ पैरेलल टू द टाइम एक्सिस, ठीक है, टाइम के पैरेलल है। नाउ यहाँ पे इट इज़ अ स्ट्रेट लाइन, मैंने आपको बताया वेन एवर वी विल सी अ स्ट्रेट लाइन व्हिच इज पासिंग थ्रू ओरिजिन सच अ काइंड ऑफ मोशन इज यूनिफॉर्म मोशन, बट यहाँ पे वेलोसिटी एंड टाइम है, ठीक है, तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक, क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। नाउ व्हेन एवर यू विल सी सच अ काइंड ऑफ डायग्राम, ओके इन दिस डायग्राम अगेन यू कैन सी अ स्ट्रेट लाइन, ओके दिस इज अ स्ट्रेट लाइन, बट आप दिख रहा है ये स्ट्रेट लाइन क्या है, दिस इज रिटार्डिंग टाइप, ओके तो यहाँ पे वेलोसिटी एंड टाइम है, ठीक है, व्हेनेवर देयर इज अ चेंज इन वेलोसिटी, ठीक है, चेंज इन वेलोसिटी आपको पॉजिटिव मिलता है तो दैट इज एक्सेलरेशन, ठीक है, और स्ट्रेट लाइन है तो दैट इज यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो यहाँ पे क्या हो गया, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है बिकॉज वेलोसिटी इज डिक्रीजिंग विथ टाइम, व्हेनेवर देयर इज अ डिक्रीमेंट इन द वेलोसिटी, ओके विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, सो दैट इज कॉल्ड रिटार्डेशन, एंड ये रिटार्डेशन कैसा, स्ट्रेट लाइन है तो दिस इज यूनिफॉर्म रिटार्डेशन, ठीक है, इसको हम लोग डी एक्सेलरेशन भी बोलते हैं, ठीक है, डी एक्सेलरेशन, समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ, यस, ओके, फॉर वेन एवर देर इज इक्वल डिक्रीमेंट, इक्वल डिक्रीमेंट कमी होना, मतलब वेन एवर देर इज अ चेंज, देर इज अ इक्वल डिक्रीमेंट इन इक्वल डिक्रीमेंट इन वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम सच एक्सेलरेशन इज यूनिफॉर्म रिटार्डेशन या फिर डी एक्सेलरेशन, ठीक है। अभी आप नोटिस करना, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, डेफिनेशन देख लो, ओके समझा आपको कि यहाँ पे कैसे हो रहा है कि अगर वेन एवर देर इज ए इक्वल डिक्रीमेंट इन वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम सो सच अ काइंड ऑफ एक्सेलरेशन इज यूनिफॉर्म रिटार्डेशन और डी एक्सेलरेशन, ठीक, आपको वेलोसिटी एंड टाइम का ग्राफ देखना है, स्ट्रेट लाइन दिखा आपको, सो दैट इज यूनिफॉर्म रिटार्डेशन और डी एक्सेलरेशन, ठीक है, या फिर वेलोसिटी एंड टाइम का ग्राफ दिख रहा है तो ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन भी लिख सकते हो, ठीक है, ये नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। वेलोसिटी इज इक्वेशन ऑफ मोशन बाय ग्राफिकल मेथड, ओके सो इसमें पहले हम लोग देखेंगे इक्वेशन फॉर वेलोसिटी टाइम रिलेशन, ओके सो हियर वी हैव प्लॉट हियर वेलोसिटी, ऑन वाई एक्सिस वी हैव टेकन वेलोसिटी एंड ऑन एक्स एक्सिस वी हैव टेकन टाइम, ओके सो नाउ सपोज दिस सी यू कैन सी दिस इज अ स्ट्रेट लाइन, दो इट इज नॉट पासिंग थ्रू ओरिजिन बट दिस इज अ स्ट्रेट लाइन, सो दिस इज अ यूनिफॉर्म मोशन, बट यहाँ पे वेलोसिटी एंड टाइम है, मैंने बताया कि जब कभी वेलोसिटी एंड टाइम है तो वी विल गेट यूनिफॉर्म, इसका मतलब है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। यहाँ पे लिखोगे कंसीडर एंड ऑब्जेक्ट इज मूविंग अंडर यूनिफॉर्म, ये खुद से लिख लेना आप, ठीक, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक है, कंसीडर एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग अंडर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक है, लेट इनिशियल वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट
बी यू एट एट पॉइंट ए। ठीक, क्या करना है कि लेट इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर u, इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट एट, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जीरो से नहीं स्टार्ट हो रहा है ओरिजिन से, इट इज़ ऑलरेडी एट अ सम, ऑलरेडी वो मोशन है, उसकी वेलोसिटी है कुछ। मतलब मैं सपोज मैं बाइक चला रहा हूँ तो मैं अभी घर से चलूँगा तो 0 मीटर पर सेकेंड या 0 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होगी, बट मैं ऑलरेडी मैं हाईवे पर मोशन में हूँ तो उस पर्टिकुलर जगह पे कहीं से भी जहाँ पे मैं मोशन में हूँ वहाँ से मैं आगे तक का डिस्टेंस जहाँ तक मैं ट्रेवल करूँगा वहाँ तक मेरा मोशन क्या होता है दैट आई विल सी। सो ऑलरेडी इट इज़ इन मोशन क्योंकि वेलोसिटी का है और वेलोसिटी यहाँ पे जीरो होगी, यहाँ पे जीरो तो हो नहीं सकती कि ऑलरेडी ऑब्जेक्ट इट इज़ इन मोशन। सो कंसिडर द ऑब्जेक्ट इज मूविंग अंडर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, लेट इनिशियल वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट बी यू एट अ पॉइंट ए एंड ऑब्जेक्ट रीच्ड एट पॉइंट बी विथ फाइनल वेलोसिटी वी। ठीक है, फाइनल वेलोसिटी वी इन टाइम टी, सो टाइम कितना लगा, टी लगा। ओके, नाउ ऑब्जेक्ट इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म मोशन, वो यूनिफॉर्म मोशन के साथ मूव कर रहा है, इट इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म मोशन। सो व्हाट विल आई डू, आई विल ड्रॉ अ परपेंडिकुलर फ्रॉम हियर, आई विल ड्रॉ अ परपेंडिकुलर फ्रॉम हियर। ठीक, यहाँ से भी मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लूँगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का जाने में टाइम कितना लग रहा है, टी, ये भी टाइम हो जाएगा टी, बिकॉज सी आई हैव ड्रॉन अ परपेंडिकुलर हियर, ऑलरेडी ओरिजिन पे परपेंडिकुलर है, यहाँ से मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो दिस विल बी अ रेक्टेंगल, ईच कॉर्नर एंगल 90 डिग्री 90 90 90 है तो ये भी 90 होगा। सो रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स आर इक्वल, सो ये भी टाइम हो जाएगा, करेक्ट। ये इनिशियल यू है, यहाँ पे पहुँचने पे वी हो जा रहा है, ठीक। सो इसका मतलब है ये वी है और यहाँ से यहाँ तक यू है, दिस इज इनिशियल, ओके दिस इज फाइनल, यहाँ तक यू है और ये पूरा वी है। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग, ओके। सो नाउ देयरफॉर मूविंग विद यूनिफॉर्म एंड यू नो वेलोसिटी जो हो रहा है वो चेंज हो रहा है, कैसे, वेलोसिटी चेंजेस एट यूनिफॉर्म रेट, तो वेलोसिटी चेंजेस एट यूनिफॉर्म रेट। ठीक, आप नोटिस कर सकते हो स्ट्रेट लाइन दिख रहा है, वेलोसिटी टाइम का ग्राफ है, स्ट्रेट लाइन मतलब यूनिफॉर्म हो गया, सो रेट समय के साथ साथ बदल रहा है वेलोसिटी, सो वेलोसिटी चेंजेस एट यूनिफॉर्म रेट, देयरफॉर एक्सेलरेशन विल अकर, देयरफॉर एक्सेलरेशन विल अकर, ओके। एंड यू नो दैट एक्सेलरेशन क्या होता है, चेंज इन टाइम अपॉन, चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम, सॉरी चेंज इन वेलोसिटी अपॉन एक्सेलरेशन क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम। ठीक, एक्सेलरेशन को भी रिप्रेजेंटेड बाय ए, चेंज इन वेलोसिटी क्या है, चेंज इन वेलोसिटी देखो यहाँ पे ए भी लिख सकते हो, ठीक, चेंज इन वेलोसिटी ए, चेंज इन वेलोसिटी आप नोटिस करो कहाँ पे हो रहा है, ए बी डी सी ओ ई नेमिंग कर लो, तो चेंज इन वेलोसिटी क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी, तो बी सी, तो चेंज इन वेलोसिटी इतना है, पहले पहले इतना नोटिस कर लो, क्योंकि देखो इनिशियल वेलोसिटी इतना है, फाइनल पूरा है, इनिशियल इतना है, फाइनल पूरा है, तो पूरे में से इतने को माइनस करेंगे तो ये चेंज इन वेलोसिटी है, बी डी अपॉन टाइम, बट बी डी कैसे मिलता है, बी सी माइनस डी सी, बी डी कैसे मिलेगा, बी सी माइनस डी सी, ठीक है, बी सी क्या है पूरा, बी सी क्या है, वी है, ये वी है ना पूरा, और यहाँ तक ये यू है, क्योंकि अपोजिट साइड्स आर इक्वल, सो वी माइनस यू अपॉन टी, ए हो गया इधर, ठीक। नाउ यू विल सी दैट टी, सो क्या मिला आपको, ए इक्वल टू वी माइनस यू, ठीक,
अपॉन टी, सी विल कम हियर, सो ए टी इक्वल टू क्या मिलेगा, वी माइनस यू, तो माइनस यू विल कम दिस साइड, तो यू प्लस ए टी इक्वल टू वी, देयर फोर वी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यू प्लस ए टी, यू प्लस ए टी, ये आपका फर्स्ट इक्वेशन हो गया, काइनेमेटिक इक्वेशन भी बोलते हैं ऑफ मोशन, काइनेमेटिक इक्वेशन ऑफ मोशन. नाउ विल सी द सेकेंड इक्वेशन, इक्वेशन फॉर पोजिशन टाइम रिलेशन. पोजिशन ऐसा होता है टाइम टी, ठीक. सो ओके, लेट अस कंसीडर दैट अ ऑब्जेक्ट हैज ट्रेवल्ड डिस्टेंस एस इन टाइम टी अंडर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. ओके, सो द डिस्टेंस कवर्ड इज इक्वल टू डिस्टेंस कवर्ड इज इक्वल टू डिस्टेंस कवर्ड जो एस होगा दैट इज इक्वल टू एरिया ऑफ ओ ए बी सी. देखो यहाँ पर, क्योंकि देखो ये जो लाइन किसका है, वेलोसिटी का लाइन है और ये टाइम का ग्राफ है, उनके बीच में जो एरिया इनक्लोज होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है डिस्टेंस कवर्ड. इसके पहले आपको एग्जाम्पल में मैंने समझाया था ना, याद है, द ऑब्जेक्ट वॉज मूविंग विथ 30 किलोमीटर पर आर की स्पीड से. ओके, सो ए बी सी डी, याद आया कुछ, द ऑब्जेक्ट इज मूविंग, ए वेलोसिटी है, यहाँ पर टाइम है, ऑब्जेक्ट इज मूविंग विथ 30 किलोमीटर पर आर, ठीक है, सो आपने एंड दिस इज टाइम, ये वेलोसिटी की लाइन है, ये टाइम है, सो वेलोसिटी एंड टाइम में जो एरिया इंक्लोज होता है दैट ऑलवेज गिव्स यू डिस्टेंस कवर्ड. ओके, इसके पहले वाले में आप देख लेना, हियर यू विल सी दैट एरिया डिस्टेंस कवर्ड इक्वल टू एरिया ऑफ ओ ए बी सी. आप यहाँ पे देखो ओ ओ ए बी सी, ठीक, ओ ए बी सी जो है वो किस शेप का है, ट्राइंगल और एक रेक्टेंगल से बना हुआ है. सो आई विल राइट एरिया ऑफ रेक्टेंगल, उस रेक्टेंगल का नाम क्या है, ओ ए डी सी, ओ ए डी सी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल, व्हाट इज दैट ट्राइंगल, ए बी डी, ए बी डी, करेक्ट. सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, हाफ इंटू, सॉरी एरिया ऑफ रेक्टेंगल हाफ कहाँ आता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज लेंथ इंटू ब्रेथ, कुछ भी, ठीक है, सो लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ क्या है ओ सी एंड ब्रेथ क्या है ओ ए, प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल हाफ इंटू बेस इंटू हाइट होता है, तो हाफ इंटू उसका बेस क्या होगा ए डी, हाइट इज वॉट बी डी, ठीक है, आई एम राइटिंग क्योर. ओके, नाउ यू विल सी दैट ओ सी क्या है, ओ सी क्या है टी है, एंड ओ ए क्या है यू, यहाँ से यहाँ का इनिशियल वेलोसिटी है, तो टी इंटू यू प्लस हाफ. ऑब्जर्व ए डी क्या है, ए डी इज अगेन टी इंटू बी डी क्या है, तो बी डी देखो क्या है, ये फुल वी है, ये यू है, तो बी डी क्या हो जाएगा, वी माइनस यू, वी माइनस यू, ठीक, वी माइनस यू. बट आपको पता है कि वी नो वी है वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, आपने फर्स्ट इक्वेशन देखा, ठीक है, वेलोसिटी टाइम का, वहाँ पे आपने क्या देखा, वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, वी रिक्वायर वी माइनस यू, तो यू को यहाँ पर भेज दो, तो वी माइनस यू इक्वल टू क्या होगा ए टी, करेक्ट, सो एट प्लेस ऑफ वी माइनस यू वी कैन राइट ए टी, सो हियर इट इज यू टी प्लस हाफ ए टी है, और वी माइनस यू के प्लेस पे यू हैव रिटन ए टी, सो दिस विल बिकम यू टी प्लस हाफ ए टी का स्क्वायर, एंड ये डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, डिस्टेंस, सॉरी, तो एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, दिस इज योर सेकेंड काइनेमेटिक इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है, इक्वेशन फॉर पोजिशन टाइम, ये पोजिशन हो गया और यहाँ पर टाइम दिख रहा है. वी विल सी इक्वेशन फॉर पोजिशन एंड वेलोसिटी, द सेम सेम एज वी हैव डन द प्रीवियस वन, द डिस्टेंस इज कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन टाइम टी अंडर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन इज गिवन बाय एरिया एनक्लोज्ड विद इन विथ एनक्लोज्ड विथ ट्रेपेजियम
OABC देखा जाए तो ट्रेपेजियम है, क्योंकि देखो यहाँ पे क्यों ट्रेपेजियम है, बिकॉज दिस इज पैरेलल टू दिस, वन अपोजिट साइड्स आर पैरेलल एंड अनदर पेयर्स आर नॉन पैरेलल, ठीक है. सो द डिस्टेंस इज कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन टाइम टी अंडर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन इज गिवन बाय द एरिया इनक्लोज विथ ट्रेपेजियम अंडर ग्राफ्स, अंडर द ग्राफ्स, ठीक. क्योंकि ये देखो ये ट्रेपेजियम है, ग्राफ्स में है, ठीक. नाउ सो दैट एस इक्वल टू वॉट, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम ओ ए बी सी. सो वॉट इज द एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, हाफ हाफ इंटू सम ऑफ अपोजिट साइड्स, ठीक है, इंटू हाइट. सो हाफ लिख लिया, अपोजिट साइड्स कौन से होने चाहिए, जो पैरेलल है, ठीक है. सो दैट इज ओ ए प्लस बी सी, ओ ए प्लस बी सी, हाफ इंटू सम ऑफ अपोजिट पैरेलल साइड्स ओ ए प्लस बी सी, उनकी हाइट क्या हो गई ओ सी, दो पैरेलल साइड्स के, ये पैरेलल साइड्स हैं, उनके बीच का डिस्टेंस क्या होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज हाइट होता है. सो देखो हाफ लिख लिया, ओ ए प्लस बी सी क्या है, ओ ए क्या है, यू है, बी सी क्या है, वी है, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा वी है, करेक्ट, ठीक. इंटू ओ सी क्या है, टाइम है, टी, ओके. सो देखो मैंने यहाँ पे हो गया यू प्लस वी लिखो या वी प्लस यू लिखो, एक ही बात है, वी प्लस यू अपॉन टू हो गया, क्योंकि दे ऑल आर इन प्रोडक्ट फॉर्म, इंटू सी हो गया, ठीक है. नाउ अगेन वी नो दैट वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, ओके, ठीक, v इक्वल टू यू प्लस ए टी. सो यहाँ पे लिखा क्या है, पोजिशन वेलोसिटी, पोजिशन वेलोसिटी मतलब आपको ये टाइम नहीं चाहिए, आपको दिखना क्या चाहिए वहाँ पे s एंड v, दैट इक्वेशन शुड बी इन टर्म्स ऑफ पोजिशन मतलब s, वेलोसिटी मतलब v, वहाँ पे t का कोई काम नहीं, तो सीधा इक्वेशन वन, वहाँ पर t है तो मुझे t की वैल्यू यहाँ से निकालना है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल सेंड u हियर, v माइनस u, ओके, लाइक दिस, ओके. नाउ अगेन वी नीड टी, सो ए इज इन मल्टीपल फॉर्म, इट विल कम एंड डिवाइड, सो वी माइनस यू अपॉन ए इक्वल टू टी, ठीक. सो व्हाट विल आई डू, ठीक है, यहाँ पे लिखना है वी प्लस यू अपॉन टू इंटू टी के प्लेस पे क्या लिख देंगे, वी माइनस यू अपॉन ए. समझ में आया आप लोग को, यस, करेक्ट. नाउ अच्छा अभी राइट साइड में s इक्वल टू है, ओके, सो आई विल राइट s इक्वल टू, देखो दिस इज a प्लस बी, दिस इज a माइनस बी, सो a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर, दिस इज 2a, करेक्ट. सो नाउ 2a विल कम ऑन दिस साइड, सो दिस विल बिकम 2as इक्वल टू v का स्क्वायर माइनस u का स्क्वायर प्लस 2